अस्सलाम वालेकुम दोस्तों एक राज की बात आपको बताने वाला हूं। अगर आप लोगों के दरमियान बैठे हुए हैं और आपको छींक या खांसी आती है तो अपना रुमाल या कपड़ा निकालकर अपने मुंह के आगे जरूर रखें। अगर इन दोनों में से कोई चीज नहीं है आपके पास तो फिर दोस्तों अपने हाथ जरूर रखें मुंह के आगे, ताकि दूसरों तक आपकी छींक और खांसी के जरासीम ना पहुंचने पाए। अगर आपको मेरी ये बात पसंद आई है तो इसे एक बार और वॉच कीजिए। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह।